गाड़ी नई हो या पुरानी, अगर आप ब्रेक लगाते हैं और उसमें से आवाज़ आ रही है तो इट्स नॉट एक्सेप्टेबल। मेरा नाम है अब्दुल वाजिद बलोच और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल अल वाजिद टेक। गाड़ी अगर ब्लैक कलर में हो तो उसको बार बार वॉश करने की ज़रूरत होती है। बार बार वॉश करने से गाड़ी में क्या नुकसानात हो सकते हैं ये मैं वीडियो के एंड में बताऊंगा। आइए आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं। सो गाइस, मुझे मेरे क्लाइंट की कॉल आई और उसने कहा कि जैसे ही वो ब्रेक अप्लाई करता है तो फ्रंट व्हील्स में से आवाज़ आती है, जबकि उसकी डिस्क लगाए हुए अभी 1 महीना भी नहीं हुआ था। जब हमने व्हील खोला तो डिस्क की ये हालत थी। गाड़ी के बार बार व्हील धोने की वजह से डिस्क पर सारा जंग लग चुका था। इसलिए कहते हैं कि गाड़ी जब भी धोएं तो व्हील पर ज़्यादा पानी मत डालें, इससे आपकी डिस्कें ख़राब हो सकती हैं। अब मैं आपको इसका हल बताऊंगा। हल बताने से पहले आपसे एक छोटी सी गुजारिश है, अगर आप मेरी वीडियो फेसबुक पर देख रहे हैं तो मेरे पेज को फॉलो करें, अगर आप यूट्यूब पर देख रहे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। गाइस, इसका हल ये है कि डिस्कें निकाल कर रेगमाल के ऊपर इसको अच्छी तरह से रगड़ें ताकि इसका जो जितना भी रस्ट है, जंग है, रेगमाल लगाने से ख़त्म हो जाए। अगर आप इन आवाज़ों से बचना चाहते हैं तो अपनी गाड़ी के व्हील पर ज़्यादा पानी मत डालें, इससे आपकी डिस्क ख़राब हो जाएगी और बहुत आवाज़ करेगी। अगर आप भी अपनी गाड़ी का मैकेनिकली कोई काम कराना चाहते हैं तो आप मुझसे रब्ता कर सकते हैं। मेरा ताल्लुक बहावलपुर से है। मेरा कॉन्टैक्ट नंबर डिस्क्रिप्शन में मेंशन किया हुआ है। उम्मीद करता हूँ मेरी आज की ये वीडियो आपको बहुत पसंद आई होगी। वीडियो अगर पसंद आए तो इसको लाइक कीजिएगा और दोस्तों के साथ लाजमी शेयर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।